कि अगर भाजपा हारी है तो देश को भविष्य खराब हुई है। और भाजपा जोन बा हराऊ आसान नहीं है। जनता का बड़ी नसीब खराब हो तबे मान चला हारे। हाँ बाबा बात हमारे से के आशीर्वाद है कि भाजपा रोवा रोवा से यह भाजपा आवे नहीं तो सारे दूर अब की चमड़ी नहीं अब की खूनवा पी गई। सही बात हाँ जी भैया, हाँ खून पी गई है। हाँ, बाल ब्रह्मचारी योगी मोदी ऐसा आदमी कहाँ देश में मिले का नीचे हो ये आया है। अब इनका अगर ये तिरस्कार कर दे सार नरकों में ठिकाना लागे। भैया हंसा जी गलत नहीं गलत नहीं है बाबा, हमको खुशी होती है आपके बात सुन के। आपका रिकॉर्डिंग होता है नाना जी, आपका तो यही आप टीवी में दिख रहा है। हम भेज दे पे का मोदी जी योगी जी का। हाँ, योगी मोदी हार गए ना, हमारी बात लेके जी हैं, लेकिन मोदी योगी हार गए, देश का नाश हो गया। क्या कहा था अयोध्या का नाम है हम दोन बाप फिर लिया ये बच जब गोली चलवा जो है अयोध्या मकार सेवक के ऊपर तो जोन बाप बदले सका था तू। बिल्कुल बाबा, नहीं गल का थी तुझे बता रहा। नहीं एकदम सही कहा था। एक बार मोदी योगी जिंदाबाद करें। नाम पे खड़ा है तो बाबा एक बार मोदी योगी जिंदाबाद करें। अरे भैया मोदी तो हमारी कहती 1000 बार जिंदाबादी, फोटो देखे पूछे नहीं पूछी ना। हाँ मोदी योगी हमेशा जिंदाबाद। हाँ।